बुलंदशहर में एक क्लिनिक पर इलाज के दौरान महिला की मौत से सनसनी फैल गई। खांसी की शिकायत लेकर क्लिनिक पहुंची 52 वर्षीय महिला की इंजेक्शन लगते ही हालत बिगड़ गई और कुछ ही देर में उसकी मौत हो गई। मृतका की पहचान अनोखी उर्फ सुक्की के रूप में हुई है। परिजनों ने कंपाउंडर पर गलत इंजेक्शन लगाने का गंभीर आरोप लगाया। घटना नगर पालिका के सामने स्थित NK गोयल क्लिनिक की बताई जा रही है। जानकारी के अनुसार अनोखी उर्फ सुक्की को काफी दिनों से खांसी की शिकायत थी, जिसके चलते परिजनों से इलाज के लिए क्लिनिक लेकर पहुंचे थे। क्लिनिक में मौजूद कंपाउंडर ने महिला को इंजेक्शन लगाया। आरोप है कि इंजेक्शन लगाते ही महिला के मुंह से झाग निकलने लगा और उसकी तबीयत अचानक बेहद खराब हो गई। परिजन जब तक कुछ समझ पाते तब तक महिला ने दम तोड़ दिया। महिला की मौत के बाद खबर फैलते ही क्लिनिक के बाहर परिजनों और स्थानीय लोगों की भीड़ जमा हो गई। गुस्साए परिजनों ने क्लिनिक स्टाफ पर लापरवाही का आरोप लगाते हुए हंगामा किया। सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और स्थिति को संभाला। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। वहीं क्लिनिक में मौजूद स्टाफ से पूछताछ की जा रही है। पुलिस अधिकारियों का कहना है कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद ही मौत के सही कारणों का पता चल सकेगा। फिलहाल मामले में जांच जारी है। घटना के बाद क्षेत्र में दहशत और आक्रोश का माहौल बना हुआ है, जबकि स्वास्थ्य सेवाओं की लापरवाही पर एक बार फिर सवाल खड़े हो गए हैं। सर, एक NK गोयल हॉस्पिटल है नगर में ही, एक महिला की मौत का मामला है। परिजनों का आरोप है कि इंजेक्शन लगते ही उस महिला की मौत हुई। ये एक मामला संज्ञान में आया है जिसमें एक प्राइवेट चिकित्सालय में एक महिला की मृत्यु हुई है। इसमें यहाँ से टीम गठित करके भेजी गई है और इसकी जांच की जा रही है। यदि इसमें कोई दोषी पाया जाता है तो उसके विरुद्ध सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। बताया ये भी गया कि कुछ लोग और भी आए थे कि एक महीना पहले भी इसी तरह एक महिला की मौत हुई। इसकी जांच की जा रही है। जैसी फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन मेरे पास आती है मैं आप लोगों के साथ शेयर कर लूँगा। नहीं चाहिए, हमें इंसाफ चाहिए। हमारा इंसान गया। मेरा नाम है, कहाँ के रहने वाले? देवीपुरा पास वाल्मीकि बस्ती। अच्छा, क्या हुआ था भैया? 6 तारीख को हमारी बड़ी मम्मी है, ताई जी, वो दवाई लेने आई थी नॉर्मल खांसी की यहाँ डॉक्टर साहब के यहाँ। वो पहले 2 बार भी दवाई ले गई थी। 7 नवंबर का उनका बद्रीनाथ का टिकट था। वो पूरी पैकिंग करके ड्यूटी से सरकारी गवर्नमेंट एम्प्लॉय थी, छुट्टी लेकर के बद्रीनाथ जा रही थी 7 तारीख को। वो शाम को 6 बजे दवाई लेने आई नॉर्मल खांसी की। डॉक्टर साहब ने उन्हें एक इंजेक्शन लगाया मोनोसेफ करके। ये केमिस्ट है, इस केमिस्ट से उन्होंने अपने आप इंजेक्शन खरीदा बिल्कुल ठीक ठाक और अंदर लगाने के लिए गई। इंजेक्शन लगा के जैसे वो अंदर से बाहर निकली, बहुत घबराती हुई निकली, जबकि इंजेक्शन सिर्फ 15 ml उनके अंदर गया। वो बाहर निकली, उन्होंने अपने बेटे से कहा, निशांत मुझे बहुत घबराहट हो रही है, मैं मर जाऊंगी। वो एकदम गया, लड़का घबराया, लड़के ने मम्मी बैठो बैठो। लड़के ने जाके डॉक्टर साहब से कहा कि डॉक्टर साहब देखना मम्मी को एकदम घबराहट हो गई है। वो उल्टी करने लगी, झाग गिरने लगी, एकदम तड़पने लगी। लड़के को ऐसे पकड़ लिया कि मुझे बचा ले। वो 8-9 मिनट के अंदर कई बार अंदर गया। डॉक्टर साहब के हमारे पास पूरी वीडियो है, डॉक्टर साहब एक बार आप देखो, मम्मी की तबीयत खराब हो रही है, मम्मी उल्टी कर रही है, घबरा रही है। लेकिन डॉक्टर साहब एक बार भी उठ के नहीं आए। अपने अंदर CCTV को देखते हुए कहते हैं मैं तो हजारों को लगाता हूँ इंजेक्शन, ले जाओ कहीं और भर्ती करा दो। इतनी इंसानियत शर्मसार करी उन्होंने एक बार भी। क्या नाम था जी उनका नाम राखी था। 40 साल। तहरीर दी हमने, हम तहरीर दी है, पोस्टमार्टम भी कराया है। सिर्फ केस चल रहा है और तारीख पड़ रही है ना, अभी तक ये अरेस्ट हुए हैं। और इनकी तरफ से कभी 2 लाख का ऑफर भेज रहे थे, कभी 5 लाख का लोगों की तरफ से ऑफर भेज रहे हैं। हम लोग चाहते हैं अरेस्ट हो, क्लिनिक बिल्कुल बंद हो। आज हमारे साथ हुआ, हम जब भी ये कह रहे थे कोई और के साथ ना हो। आज दोबारा एक महिला के साथ ऐसे हुआ, निवासी मोहनकुटी, बुलंदशहर मोहनकुटी से। आज भी उनके साथ यही हुआ। वो भी हमारे जानकार है जी, खत्म हो गई वो भी, यहाँ तुरंत ही खत्म हो गई। वो भी 5 मिनट में खत्म हो गई थी। वीडियो हमारे पास देख सकते हैं पूरी।